दोस्तों आज हम बात करेंगे कासमधु हर्बल सिरप के बारे में। ये खांसी के लिए होती है दोस्तों और आयुर्वेदिक कंटेंट से बनती है। इसमें बहुत सारे आयुर्वेदिक कंटेंट होते हैं, देख सकते हैं, जैसे कि बहुत तरह की, जैसे कि तुलसी इसके अंदर डाली जाती है ना, यहाँ पे देख सकते हैं, वासाका है ना। तो ये सारी चीज़ें इसमें डाली जाती है, शहद भी इसमें डाला जाता है। दोस्तों इसको लेने का तरीका जो होता है, 5 ml इसको गर्म पानी के साथ में, हल्के गुनगुने पानी के साथ में ले सकते हैं आप। बच्चों को 5 ml दे सकते हैं, एडल्ट को 10 ml दे सकते हैं, दिन में 2 या 3 बार। और ये पूरी तरह से सुरक्षित रहती है, अल्कोहल रहित है, कोई भी दिक्कत इससे नहीं होती है, कोई साइड इफेक्ट इसके नहीं होते। और इसे आप ऑनलाइन भी परचेज़ करना चाहें तो लिंक ऊपर कोने में है, वहाँ से फ्लिपकार्ट से इसे आप मंगा सकते हैं।